गाइस अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अयान एंड आज हम एक कार का रिव्यू देंगे जिसका नाम है सेंट्रो। इसका मॉडल है 2014 एंड प्राइस इसकी 6 to 5 लाख इसकी प्राइस है। और ये इसकी कीज़ है, आप देख सकते हैं ये कार की की है। और अभी ये अनलॉक वाला ऑप्शन भी है, अनलॉक करते हैं, ये हमारी कार है। और हम आगे सबको दिखाते हैं। फर्स्ट गाइस ये देखिए, गाइस ये इसका स्टीयरिंग है और ये मैनुअल है कार और हैंड ब्रेक है। ये स्टीयरिंग इलेक्ट्रिक है। ये स्पीकर है गाइस इसका। यहाँ पर थोड़ी सी स्टोरेज भी है और थोड़ी स्टोरेज है। और ये की लगने वाली जगह है। ये इसका एसी एंड हीटर दोनों है। और ये इसकी एक लाइट है। और गाइस ये इसकी रेस वाला मीटर। और ये यहाँ पर भी एसी है इसका, वहाँ पर भी है। और वो स्पीकर है और ज़्यादा सा स्टोरेज भी है इसकी। और ये एसी सिस्टम है और ये म्यूज़िक वाला सिस्टम है सारा। ये 2 कप बोर्ड है इसके कप बोर्ड्स हैं। और यहाँ पर भी थोड़ी सी स्टोरेज है टिश्यू रखने के लिए। ये बाकी ये हैंडल्स हैं और हम आपको पीछे से भी दिखाते हैं। और ये देखें गाइस, यहाँ से इस तरह मूव भी हो जाते हैं ये। तो गाइस अभी हम आपको पीछे से भी दिखा देते हैं। गाइस फर्स्ट तो इसका ये है और फिर सीट्स हैं इसकी। और गाइस वो लॉक्स जो ये ऊपर से सारे। और गाइस वो नहीं देखा है, मिरर है, इसको हम देखते हैं। और ये लाइट है और ये एक और मिरर है। और गाइस ये पीछे देखने वाला इसका मिरर है। और यहाँ पर इसकी स्टोरेज है थोड़ी सी, ये देख सकते हैं आप। इसी तरह इधर भी है। और ये नीचे इसका एक कप बोर्ड है। और हम इसकी पीछे से डिग्गी खोलते हैं। गाइस ये आप देख सकते हैं इस तरह इसकी डिग्गी खुलती है। हम आपको दिखाते हैं। ये देखें गाइस, इसकी डिग्गी है गाइस। यहाँ पे भी स्टोरेज है बहुत। और गाइस अभी हम इसको करते हैं बंद। और गाइस ये इसका स्प्रे है। और अभी हम कर देते हैं बंद इसको। गाइस ये बंद हो गई है। गाइस अभी हम आपको आगे से दिखाते हैं इसकी लाइट्स। गाइस ये फ्यूल करवाने वाला है। ये टायर है इसके, ये हैंड वाले। और ये इसकी की लगती है यहाँ पर है जो ऑटो। हम इसको इधर से खोल लेते हैं। ये भी टायर है, ये भी इसकी लाइट्स है। ये साइड मिरर है इसका। और इसी तरह ये भी इसकी लाइट्स हैं। और ये भी है, ये लोगो है इसका। और ये भी इसका मिरर है। और गाइस ये वाइपर्स हैं। और गाइस अभी हम आपको आगे से इसका बोनेट दिखाते हैं। गाइस ये देखें, ये आपको नज़र आ रहा होगा। गाइस ये बना है, खुल गया ये। अभी हम गाइस इसको दिखाते हैं आपको। गाइस इसमें ज़ोर लगता है थोड़ा सा, मेरे ख्याल से नहीं खुला, तो हम खोल के आपको दिखाते हैं। तो गाइस अभी हम इसको ओपन करते हैं। गाइस ये इसका ओपन हो गया बोनेट। ये इसकी बैटरी है वो, ये सारा सिस्टम। यहाँ पे वाटर डलता है वहाँ पे भी, और यहाँ पे सारा। और अभी हम बंद करते हैं इसको। गाइस ये है और ये हमने बंद कर दिया, बंद हो गया गाइस। और एक दफ़ा पूरा राउंड दिखाते हैं आपको गाड़ी का। फुल कार है ये। अंदर से भी देख लें एक दफ़ा। गाइस इधर से भी देख लें सारी कार। गाइस आई होप आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग और मज़ेदार लगी होगी। अगर आपको मज़े की लगी है वीडियो तो कमेंट करें, लाइक करें, प्लीज़ लाइक माय चैनल एंड सब्सक्राइब माय चैनल। तो गाइस अभी वेट करें, अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो और
वीडियो के लिए लाएंगे। और इस वीडियो में मैं एम करता हूँ 1K लाइक्स का मैं एम करता हूँ इस वीडियो पे। और लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बाय बाय गाइस।